एवरीवन, वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। आज मैं आपको बताने वाला हूँ दो साउंड जो कि आप तबले पे निकाल सकते हो। पहली साउंड है घोड़े की साउंड, दूसरी साउंड है ट्रेन की साउंड। अब मैं पहले ट्रेन की सिखाता हूँ, ठीक है। सॉरी ना, इसको थोड़ा पास हो। मुझे इससे ज्यादा तेज नहीं आता। अब सेकेंड साउंड है घोड़ी साउंड। अब मैं बता दूं,